हेलो गाइस, फिर से एक लेके आया हूँ धमाकेदार वीडियो जो कि आप देखते ही खुश हो जाओगे। पहली बार लेके आओ कि एक पूरा हमारा रोड का कंस्ट्रक्शन चल रहा है, वहाँ के लिए काम चल रहा है, इसलिए एक नया वीडियो लेके पहले हम जाएंगे जेसीबी लेके, उसके बाद एक एक बड़ा बड़ा ट्रक टिपर जाएगा। आप देख सकते हो मिट्टी लेके और साइड पे लेके जाएंगे। चलो फिर चलते, एक एक गाड़ी लेके जाते, हमारा मिट्टी जहाँ पर है वहाँ पे, उसके बाद लेके जाएंगे। चलो इसको तो दिखा। चलो मगनत तुम चलो। हो गया गाइस, देखो हमारा कुछ बोलो ना, कुछ बोलो भाई साहब। हमारा टिपर पार्टी हो गया, तो अभी हमारे जिस फिर से यहाँ पर आना पड़ेगा। तो अभी वो हमारा ड्राइवर वो खाना खाने के लिए, तो 2 मिनट बाद वो आएगा बोल रहा है, फ़ोन किया था। तो आने के बाद इसको उठाने पड़ेगा, उसके बाद साइड में लेना पड़ेगा दोस्तों। तो फिर चल दो जिसभी को लाते। तुम लोग मेहनत हेल्प करो।